अस्सलाम वालेकुम। हम चैप्टर नंबर 23 ऑफ गार्डन शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे हार्ट वाल्व्स और हार्ट साउंड्स और इनसे रिलेटेड डिजीज़ के बारे में। एफएससी में हमने दो तरह के साउंड्स पढ़े थे, जिसमें एक लब जो कि आर्टरी वेंट्रिकुलर वाल्व्स के क्लोज होने से पैदा होता है, और दूसरे डब साउंड जो कि इसमें डप है, DUP डप, जो कि सेमिलुनर वाल्व्स के क्लोज होने से पैदा होता है। सबसे पहले जो लब साउंड है वो उसको हम फर्स्ट हार्ट साउंड कहते हैं। ये क्यों पैदा होती है ये हम देख लेते हैं। जब हमारे पास ब्लड लेफ़्ट आर्टरी से लेफ़्ट वेंट्रिकल में जब आ चुका है, जब यहाँ पर ब्लड आ चुका है लेकिन सारे वाल्व्स बंद है, जब सिस्टली शुरू होगी और लेफ़्ट वेंट्रिकल है जो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो ये वाल्व बंद है, ये वाल्व भी बंद है, तो ये ब्लड यहाँ से आर्टरी वेंट्रिकल वाल्व से बाउंस बैक होकर इसी के अंदर रिवर्बरेट करना शुरू हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, जब वाल्व क्लोज हुआ इससे एक रिवर्बरेशन पैदा होगी, वाइब्रेशन पैदा होगी, और इसके साथ जब ये ब्लड वेंट्रिकल के अंदर ही वाइब्रेट करेगा तो इसकी वजह से भी एक वाइब्रेशन पैदा होगी जो चेस्ट के ज़रिए हम सुन सकते हैं, जो कि स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुन सकते हैं, जो चेस्ट तक आ जाएगी। इसको कहते हैं हम फर्स्ट हार्ट साउंड। ये सिस्टली के बिगिनिंग के साथ ही आएगी। और दूसरी हार्ट साउंड जो कि पैदा होगी वो सेकंड हार्ट साउंड है। वो जब ये वाल्व ओपन हो चुका, जब ब्लड एओर्टा के अंदर आ चुका, अब इस एओर्टा के अंदर प्रेशर ब्लड का बहुत ज़्यादा है। अब जब ये ब्लड बाउंस बैक होना शुरू हो जाएगा, वापस आना शुरू होगा, तो क्या होगा कि ये सेमिलुनर वाल्व पहले जो ओपन हो गया था, ब्लड जब इसमें आया, फिर अब दोबारा क्या हो जाएगा, ये क्लोज हो जाएगा। अब ये इसको वापस नहीं आने देगा। हाँ, यहाँ से ब्लड यहाँ से टकराएगा इस वाल्व के साथ और वापस एओर्टा के साथ ही रिवर्बरेट करना शुरू कर देगा। और जो एओर्टा है इसकी वाल्व्स क्या हो जाएगी, वाइब्रेट करना शुरू हो जाएगी, जिसकी वाइब्रेशन हमारे जो साउंडिंग बोर्ड है जिसको हम चेस्ट कह रहे हैं वहाँ तक इसकी वाइब्रेशन जाएगी, और वहाँ से हम इसे स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुन रहे हैं। तो दूसरी जो साउंड हमारे पास पैदा हुई है वो एओर्टा की वाइब्रेशन की वजह से पैदा हुई है। जो सेकंड हमारे पास ये साउंड थी, ये अब सिस्टली के एंड पर ही हमारे पास प्रोड्यूस होगी और डायस्टली के बिगिनिंग के साथ शुरू होगी। अब हम आ जाते हैं थर्ड साउंड के पास। थर्ड साउंड किस वजह से पैदा होती है, जो हमारे पास राइट आर्टरी है और ये जो राइट वेंट्रिकल है, जब यहाँ से शुरू से हमें पता है कि शुरू में जब आर्टरी कंट्रैक्ट नहीं करता, उसके बावजूद भी डायस्टली ऑफ वेंट्रिकल के दौरान कुछ ब्लड आर्टरिया से वेंट्रिकल में आएगा। अब शुरू में डायस्टली के यहाँ बिल्कुल थोड़ा सा ब्लड इकट्ठा होगा, लेकिन जब डायस्टली का दरमियान शुरू होगा, मिडल शुरू होगा, उस वक़्त जब ब्लड इस ब्लड के ऊपर गिरेगा, जिससे कि पानी के ऊपर अगर हम मज़ीद पाइप छोड़ दे, पानी गिरेंगे तो उससे एक वाइब्रेशन पैदा होगी, एक आवाज़ पैदा होगी। इसी तरह जब यहाँ से पहले से ब्लड मौजूद है, मिड डायस्टली के दौरान मज़ीद ब्लड यहाँ से आ रहा है, अभी तक आर्टरी ने कंट्रैक्ट करना शुरू नहीं किया लेकिन ब्लड आ रहा, इससे भी एक वाइब्रेशन पैदा होगी हमारे पास राइट वेंट्रिकल में, इस वेंट्रिकल में पैदा होगी। इसको हम कहेंगे थर्ड हार्ट साउंड। और ये थर्ड हार्ट साउंड ये हमारे पास कहाँ पर हुई है, मिड डायस्टली में। अब हम शुरू करते हैं फोर्थ हार्ट साउंड। ये है आर्ट्रियल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होगा कि हमारे पास अब मिड डायस्टली हो चुकी है, अब ज़्यादातर ब्लड इधर आ चुका है, लेकिन काफ़ी ब्लड अभी आर्टरिया मौजूद है। अब क्या करेगा, अब आर्टरिया कंट्रैक्ट करना शुरू करेगा। जब आर्टरिया कंट्रैक्ट करेगा तो एक फ़ोर्स के साथ, यहाँ पर पहले से बहुत ज़्यादा ब्लड मौजूद था, इस फोर्स के साथ इसके ऊपर जब ब्लड आएगा तो उससे मज़ीद एक वीक बिल्कुल साउंड पैदा होगी, जिसकी फ्रीक्वेंसी भी 20 हर्ट्ज़ होगी, जो कि 20 हर्ट्ज़ या इससे भी कम होगी, जिससे हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए नहीं सुन सके, लेकिन स्पेशल डिवाइसेस के ज़रिए जिस साउंड को सुन सकते हैं। ये साउंड आर्टरिया के कंट्रैक्ट की वजह से पैदा होगी। जब आर्टरिया कंट्रैक्ट करेगा, पहले से जो डायस्टली के मिडल तक जो ब्लड आ चुका था उसके ऊपर मज़ीद जब ब्लड गिरेगा तो उससे एक साउंड पैदा होगी जो कि राइट वेंट्रिकल को वाइब्रेट करेगी। ये वाइब्रेशन हमारे अंदर चेस्ट तक जाएगी, जिसको हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए तो नहीं सुन सकते, लेकिन स्पेशल डिवाइसेस के ज़रिए फोर्थ साउंड को हम सुन सकते हैं। अब हम देखते हैं ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड्स बाय स्टेथोस्कोप। कि किस सवाल की वजह से जिस सवाल की वजह से जो हार्ट साउंड पैदा होगी, हम उसको किस जगह पर ऑस्कल्टेट कर सकते हैं।
जो हमारे पास ये मिट्रल वाल्व है, इसकी वजह से जो साउंड पैदा होगी वो जाहिर सी बात है लेफ़्ट वेंट्रिकल में पैदा होगी। और लेफ़्ट वेंट्रिकल का वो एरिया जो चेस्ट के सबसे ज़्यादा करीब है वो इसकी एपेक्स है। तो हम एपेक्स ऑफ लेफ़्ट वेंट्रिकल से मिट्रल वाल्व के ऑस्कल्टेशन स्टेथोस्कोप के ज़रिए सुन सकते हैं। और इस एरिया का हम क्या कहेंगे फिर, मिट्रल एरिया। इसी तरह जो हमारे पास ये ट्राइकस्पिड वाल्व है, इसकी वजह से जो साउंड पैदा होगी इस राइट वेंट्रिकल में, तो इसको हम राइट वेंट्रिकल के ऊपर ही ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। इसको हम क्या कहेंगे, ट्राइकस्पिड एरिया। इसी तरह जब हमारे पास ये एओर्टिक वाल्व क्लोज हुआ था तो साउंड कहाँ पर प्रोड्यूस हुई थी, इस एओर्टा में वाइब्रेशन हुई थी जहाँ पर ये साउंड प्रोड्यूस हुई थी। तो हम इस साउंड को सुन भी एओर्टा के ऊपर ही सकते हैं। यहाँ पर ही हम एओर्टा के ऊपर इसको ऑस्कल्टेट करेंगे, तो इस एरिया को हम क्या कहेंगे, एओर्टिक एरिया। इसी तरह जो हमारे पास ये पल्मोनरी आर्टरी है, इसके वाल्व के क्लोज होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस हुई थी वो इस पल्मोनरी आर्टरी में प्रोड्यूस हुई थी। तो इस एरिया को हम कहेंगे पल्मोनिक एरिया। ये हमारे पास ये पल्मोनिक वाल्व है उसकी ऑस्कल्टेशन के लिए है।